أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں کرسمس ڈے کی حقیقت کیا ہیں اور اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، اس سلسلے میں چند باتیں جو ہیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح تعلیمات کو اپنانے، حق باتوں کو سننے، اس کو سمجھنے، عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں، اور جو بھی غلط وسائل ہیں، اسباب ہیں، تعلیمات ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں دور رکھیں اور ہماری حفاظت فرمائیں. آمین رب العالمین. محترم حاضرین، کرسمس، لفظ کرس جو ہے اس کی حقیقت کے سلسلے میں اہل علم نے، علماء نے، محققین نے لکھا ہے. کرس کے معنی جو ہے مسیح علیہ السلام، مسیح کے آتے ہیں، اور مس کے معنی جو ہے جمع ہونا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے لیے جو ہے جمع ہونا، لوگوں کو جمع کرنا، اور آپ کی جو ولادت کا دن ہے اس دن جو ہے خوشی منانے کے لیے کسی ایک جگہ پر اکٹھا ہونا، یہ اس کے معنی آتے ہیں. اس کی حقیقت کے سلسلے میں علماء نے اور تجربہ کار لوگوں نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں کہ دنیا کے مختلف خطوں میں یہ دن جو ہے منایا جاتا ہے. 25 دسمبر کا دن جو عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن جو ہے ان لوگوں نے قرار دیا ہے، جبکہ اس میں اختلاف ہے، آگے میں اس کی طرف اشارہ کروں گا. تو عالمی سطح پر جو ہیں عیسائی جو فرقے ہیں، ان میں بہت سارے فرقے ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں مذہبی تہوار کے نام سے اس دن کو جو ہیں بڑی خوشی کے ساتھ، مسرت کے ساتھ جو ہے اس دن کو مناتے ہیں، جس میں مختلف جو ہے جہاں وہ اپنے دین کے حساب سے اچھے کام بھی کرتے ہیں، وہیں پر جو ہیں مختلف بدعات و خرافات بھی جو ہیں انجام دیتے ہیں. اب یہاں مسئلہ یہ ہے، شرعی طور سے جو ہیں کرسمس ڈے منانا اور ان تقریبات میں شرکت کرنا ایک مسلمان کے لیے جائز ہے یا نہیں ہے. تو اس سلسلے میں سب سے پہلے دیکھیے، لفظ کرسمس، یہ جو لفظ ہے کرسمس کا لفظ، اگر ہم تحقیق کرتے ہیں اور جن لوگوں نے تحقیق کی ہے انہوں نے کہا کہ لفظ کرسمس جو ہیں ان کی خود کتاب بائبل، جس کو لوگ کہتے ہیں انجیل، قرآن نے جس کو انجیل کہا، انجیل میں جو ہے لفظ کرسمس موجود نہیں ہے. پھر یہ چیز کہاں سے آئی، ان لوگوں نے اس کو کہاں سے استعمال کیا، یہ دن کب بنایا گیا، جبکہ ان کے کتاب میں جو ہے اس کی تعلیمات موجود نہیں ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے جو حواری تھے جن کا ذکر قرآن میں اللہ نے کیا ہے، تو ان لوگوں نے بھی جو ہے اس دن کو نہیں منایا. محققین نے کہا کہ تقریباً 34 صدی میں جو ہے یہ چیز ان کے اندر رائج ہوئی، اور عیسائی جماعت میں، عیسائی مذہب میں جو مشرکین ہیں، اسی طرح پروٹیسٹنٹ جو ان کا ایک فرقہ ہے، ان کے ذریعے سے جو ہے رومن کیتھولک میں جو چیز جو ہے آئی ہے اور رواج پائی ہے. اسی طریقے سے سب سے پہلے دیکھیے، قبل اس کے کہ میں اس تاریخ کو بھی دیکھیں، عیسیٰ علیہ السلام کب پیدا ہوئے، اس سلسلے میں بھی خود ان کے علماء میں جو ہے اختلاف ہے، عیسائی علماء میں، محققین میں خود اختلاف ہے، بہت بڑا اختلاف ہے. بعض نے کہا کہ 6 جنوری، اور بعض نے 19 جنوری کا ذکر کیا ہے، اور بعض نے جو ہے 25 دسمبر، اسی طرح بعض نے جو ہے 20 مئی کا ذکر کیا ہے. تو تاریخ میں بھی جو ہے اختلاف، دن میں بھی اختلاف ہے. اور اس سلسلے میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں، محققین نے جو کتابیں لکھی ہیں، ایک کتاب ہے خاموس الکتاب کے نام سے، خاموس الکتاب. اسی طرح ایک کتاب کرسمس ڈے کی حقیقت یا کرسمس کی حقیقت، اس عناوین سے جو ہے کتابیں دستیاب ہیں. اسی طرح لائف آف کرائٹس کے نام سے جو ہے کتاب ہیں. اس طرح اور بہت ساری کتابیں لوگوں نے لکھی ہیں، اس میں بہت سارا اختلاف جو ہے ذکر کیا ہے. مہینے میں بھی اختلاف، جیسے میں نے کہا مہینے میں بھی انہوں نے اختلاف کیا ہے. اور ایک عظیم اور بہترین کتاب جس کو ایک عیسائی نے لکھا، جس کا نام مائیکل ہارٹ جو بتایا جاتا ہے، دا 100 کے نام سے،
द हंड्रेड्स के नाम से जो है, जिसमें उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है सबसे पहले जिक्र किया, जबकि ईसा अलैहि सलाम को जिक्र करना चाहिए था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फ़ज़ाइल हैं, खसूसियात हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो किरदार है, रोल रहा है हर फील्ड में, ज़िंदगी के हर मरहले में उसे मुतासिर होकर उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नंबर पर उसने जिक्र किया। बहरहाल इस किताब में जो है उसने जिक्र किया है कि ईस्वी जो साल हमारे दरमियान राइज है, एक हिजरी है हम मुसलमान जिसको फॉलो करते हैं, एक ईस्वी साल जो हम अंग्रेज़ी एतबार से जिसको फॉलो करते हैं पूरी दुनिया, तो ईस्वी साल से 6 साल पहले उसने उस किताब में जिक्र किया माइकल हार्ट ने कि ईस्वी साल से 6 साल पहले जो है ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। तो इस तरह ख़ुद उनके दरमियान जो है काफ़ी इख्तलाफ। और इसी तरह देखिए ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में मैं बताता चलूँ, बात आई तो ईसा अलैहिस्सलाम हम मुसलमानों के लिए ये वाजिबी अकीदा है, हमारा मनहज है और अकीदे की बात है। ईसा अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के नबी हैं, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो है आप दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, तो आप नबी हैं और उलुल अज़्म मिनल अंबिया में से हैं। उलुल अज़्म मिनल अंबिया जो 5 अंबिया हैं, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ईसा अलैहिस्सलाम भी जो है उलुल अज़्म मिनर रसूल में से हैं। और आपके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं, खसूसियात हैं, जिसका जिक्र कुरान में अल्लाह ने किया है, और बग़ैर बाप के जो है एक मौजज़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत बड़ा मौजज़ा, और अल्लाह की कुदरत कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बग़ैर माँ और बाप के पैदा किया। इन्ना मसला ईसा इंदल्लाह का मसल आदम, अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किया सूरह आले इमरान में, तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बग़ैर बाप के जो है सिर मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से जो है अल्लाह ने पैदा किया। सूरह मरियम में तफसीलात मौजूद हैं। और आपको कई मौजज़ात अल्लाह ने अता किए, ऐसे मौजज़ात के मुर्दों को ज़िंदा करना, इसी तरह परिंदों को जो है मिट्टी के परिंदे बनाकर उसमें फूंकना, जिससे अल्लाह के हुक्म से जो है वो हकीकी परिंदा बन के जो है उड़ता था, इसी तरह बीमारों को जो है शिफा देना, अल्लाह के हुक्म से इजाज़त से शिफा मिलती थी, और भी बड़ी बड़ी बीमारियाँ, बर्स की बीमारी, कोड की बीमारी, इस तरह की बड़ी बड़ी बीमारियों से शिफा, हत्ता कि अल्लाह ने कुरान में सूरह आले इमरान में जिक्र किया कि घरों में क्या है लोगों के, आप बताया करते थे, तुम क्या खाते हो, तुमने क्या खाया, तुम्हारे घर में क्या चीज़ें मौजूद हैं, ये तमाम चीज़ें। इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो अकीदा हमें बताया गया उसको मानना ज़रूरी है कि आपका इंतकाल नहीं हुआ, ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल नहीं हुआ। अल्लाह ने सूरह निसा में 6वें पारे में अल्लाह ने जो है 6ठे पारे में अल्लाह ने जिक्र किया है, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, अल्लाह ने कहा ईसाइयों ने जो है, इन दुश्मनों ने जो है ईसा अलैहिस्सलाम के जो दुश्मन बन गए थे यहूदी और ये ईसाई, इन्होंने जो है ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया, ना ही सूली दी, बल्कि बर्रफ़ा अल्लाह इलैहि, बल्कि अल्लाह ने अपनी तरफ आसमान में जो है आपको उठा लिया। इसका जिक्र वाज़ह तौर से अल्लाह ने किया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में, सही अहादीस में इशारा किया कि क़ियामत के दिन ईसा अलैहिस्सलाम, क़ियामत से पहले जो है ईसा अलैहिस्सलाम दिमश्क की जामिया मस्जिद में जो है आपका नुज़ूल होगा, और बहुत सारे काम आप करेंगे, और इस शरीयत के मुताबिक आप जो है लोगों में जो है इस्लाम को फैलाएंगे और इस्लामी तालीमात पर अमल करेंगे, इस शरीयत के मुताबिक आप ज़िंदगी गुजारेंगे। ये अकीदा हमें दिया गया है, ये मनहज, इसी पे हमें चलना है। ईसा अलैहिस्सलाम, नऊज़ बिल्ला, ख़ुद ईसाइयों में इख्तलाफ है, आज ईसाइयों में इख्तलाफ है, उनमें बहुत सारे फ़िरक़े हैं, गुमराह हो चुके हैं, बाज़ ने ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ बिल्ला अल्लाह का मकाम दिया है, माबूद तसव्वुर करते हैं, और बाज़ ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दिया नऊज़ बिल्ला, और मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की बीवी करार दिया नऊज़ बिल्ला, ये बिल्कुल ग़लत है, कुरान ने इसकी तकदीब की है, झुठला दिया है, इसका रद्द किया है वाज़ अल्फाज में। और आज मैं तंबीह करना चाहूँगा कबल इसके कि क्रिसमस डे की हैसियत क्या है, शरी हैसियत, इसको मनाना, इसमें शिरकत करना, एक अहम बात जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ, हमारे सरपरस्त और इसी तरह हमारे वाली इस्लाम, हमारे बच्चों के इस्लामी बच्चों के सिलसिले में उनके स्कूलों का जायज़ा लें, हमारे बच्चे मुस्लिम बच्चों का जायज़ा लें, कॉलेजों का, स्कूलों का, कि क्या तरबियत दी जा रही आज इस ईसाइयों के जो स्कूल हैं, उनके जो दवाखाने हैं, इसको ज़रिया बना कर ये लोग जो है अपने दीन को, अपने अकीदे को, अपने मनहज को फैला रहे हैं, गलत अकीदे जो है हमारे बच्चों में आ गए। सरपरस और निगरान वालिदैन की जिम्मेदारी बनती है कि बच्चा क्या पढ़ रहा है, क्या सीख क्या आ रहा है, आप नोटिस लें, आप नोटिस लें, ज़िम्मेदारी है आप पर, अल्लाह ताला ने आपको ज़िम्मेदार बनाया है। बहुत सारे बच्चों का अकीदा, मासूम बच्चों का अकीदा ऐसे ही जो है ख़राब किया जा रहा है। मैंने सुना बाद स्कूलों में जो है बाकायदा प्लानिंग के साथ मुस्लिम बच्चों को ये कहा जा रहा है कि तुम अपने अल्लाह से मांगो,
कोई भी चीज़ मांगो, बच्चा जब दुआ करता है अल्लाह से और कहा जाता है कि फ़लाँ चीज़ चॉकलेट मांगो, फ़लाँ चीज़ कोई खाने की मांगो, तो बच्चे के अब हम जानते हैं कि अल्लाह ताला डायरेक्ट देने वाले नहीं हैं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन असबाब वसाइल बनाए हैं, ज़राए बनाए हैं, लेकिन अकीदा बिगाड़ने के लिए फिर उसको कहा जाता है बेटा आँख बंद करो, अब तुम ये मांगो कि मसीह जेसस जिसको वो कहते हैं जीसस, अब जीसस से मांगो, आप मसीह से मांगो, ईसा से मांगो, आँख बंद करो। बच्चा जब मांगता है, छोटा मासूम बच्चा, उसे कुछ मालूम नहीं, तो फौरन वो चीज़ उसके सामने रख दी जाती है धोखा दे कर, और कहते हैं कि देखो जीसस ने जो है इस तरह, मसीह ने, हमारे फला ने जो है ये चीज़ तुम्हें दे दी। तो इस तरह बच्चे के अकीदे को बिगाड़ा जा रहा है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। उनका जो प्रेयर होता है, असम्बली होती है, उसमें देखिए बहुत सारे जो चीज़ों पढ़ते हैं उनमें ये अकीदा भी होता है, अल्फाज हैं, वाज़े अल्फाज, हमने ख़ुद देखा, हमने ख़ुद सुना, जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नऊज़ बिल्लाह, जैसे मैंने कहा अभी। और बाज़ लोग ये अकीदा रखते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के, अल्लाह का दर्जा दिया जाता है, वही अल्लाह है नऊज़ बिल्लाह, ये इकरार कराया जाता है हमारे मुस्लिम बच्चों बच्चियों से। वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि जहाँ हमारे बच्चों की जो है अखलाक बिगाड़ रहे हैं, ज़रूरत इस बात की हम उनके अखलाक को सुधारें और उनके अकीदे को जो है कि उसकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी। तो मैं बता रहा था क्रिसमस डे की शरई हैसियत क्या है, क्या इस दिन को हम मना सकते हैं, क्या मनाना अलग चीज़ है, इसी तरह जो तकरीबात उनकी होती हैं, जो उनकी मजलिसें महफिलें मुनाकिद होती हैं, उसमें शिरकत कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इस सिलसिले में जैसे मैंने कहा, ख़ुद ईसाइयों में इख्तलाफ है, इख्तलाफ है कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस महीने में हुई या किस तारीख को हुई। इसी तरह लफ्ज़ क्रिसमस मैंने कहा कि उनकी किताब में मौजूद नहीं, उन्होंने ख़ुद ईजाद कर ली है, और इस तो ये शरी है, इसकी कोई शरी हैसियत नहीं है, बिल्कुल ये शरीयत के ख़िलाफ़ है। और इस दिन ये क्या लोग क्या मनाते हैं, बहुत सारे बिदात हैं, खुराफात हैं, जिसे मैंने उनके अकीदों का जिक्र किया, ये तमाम चीज़ें वो अकीदा रखते हैं इन बातों का, और आपस में हदिया लेना देने का मामला होता है, मुबारकबादी दी जाती हैं, मिठाइयाँ तकसीम की जाती हैं, इसी तरह नाच गाने, रक्स व सुरूर की महफिलें, शराब नोशी, सिगरेट नोशी, इस तरह की नशा आवर चीज़ों का इस्तेमाल, मर्द व ज़न का इख्तलात, और बहुत सारी खराबियाँ, बहुत सारी खराबियाँ जो है अंजाम पाती हैं। तो ये हमारे इस्लाम में सब मना है, ये सब हमारे इस्लाम में मना है, सख्ती से मना है। तो ना हम क्रिसमस डे मना सकते हैं, ये ईसाइयों का अकीदा है, और ना ही हम जो है उनकी तकरीबात में शिरकत कर सकते हैं। आखिरी बात मैं कहूँ कि देखिए हमारे इस्लाम शुरू में जब मैं आयत पर करीमा मैंने पढ़ी है सूरह आल इमरान की, अल्लाह ने वाज़े कर दिया कि कोई दीन अल्लाह को पसंद है इस्लाम, और इस्लाम मुकम्मल दीन, इसमें कोई कमी और ज़्यादा की आज गुंजाइश नहीं है। जो हमारे लिए भलाई थी, हर भलाई हर खैर हमें बता दी गई, जो हमारे लिए शर था, जो हमारे लिए बिगाड़ का सबब था, उन तमाम चीज़ों से हमें डराया गया, बचाया गया है। और ये चीज़ें ऐसी हैं, अगर हम करते हैं तो मन तशब्बह बिकौमिन फ़ोव मिन्हुम में दाखिल हो जाएंगे, कि अगर किसी ने किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार की, उसका शुमार उन्हीं में से होगा। और आज हम जानते हैं ईसाई जो है, ईसाई मजहब गलत, वो लोग मुनहरिफ हो चुके हैं अपने दीन से, और ज़ालिन कुरान ने उनको कहा गुमराह हैं, ये लोग गुमराह हैं। और यहूदियों के बारे में कहा मग़दूब अलैहिम हैं, इल्म था लेकिन इल्म पर अमल उन्होंने नहीं किया, और ईसाइयों ने बग़ैर इल्म के जो है अमल करना शुरू कर दिया, गुमराही के शिकार हो चुके हैं। और हमारे दीन में जो है तमाम बातें हैं हमारे लिए वो काफ़ी हैं, जो सही सनद से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित हैं, कुरान में जो बातें साबित हैं हमारे लिए काफ़ी है इंशाल्लाह हमारा दीन। और हमारे लिए ईद के बहुत सारे खुशी के मौक़े हैं, जुमा का दिन है, और आलमी तौर से जो इस्लाम की जो दो ईदें हमारे लिए मुकर्रर की गई हैं, साल में एक मरतबा ईद उल अज़हा, ईद उल फितर, और इस तरह के और बहुत सारे मुनासबात हैं। और यहाँ आखिरी बात जिक्र करके अपनी बात को ख़त्म करूँ, यही देखिए क्रिसमस डे जो ईसाइयों ने मनाया 34वीं सदी में, तो यही मुसलमानों ने जो है जो आज बिदात व खुराफात अंजाम देते हैं, उन्होंने यहीं से कापी की, इस चीज़ की कापी की, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है मीलाद मनाना शुरू किया। तकरीबन 625 हिजरी में जो है मलिक मुजफ़र ने जो है इराक़ का जो शहर इरबिल हैं, मलिक मुजफ़र ने जो है इस बिदत को ईजाद किया, ये ईसाइयों की देखा देखी उनकी कॉपी थी। तो देखिए जहाँ भी इस तरह की चीज़ें, बहुत सारी बिदात हमारे दीन में आ चुकी हैं। दुआ है आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला मुझे और आपको और तमाम मुसलमानों को जो तालीमात अल्लाह ने दी हैं, जो हिदायत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह ने हमें दी हैं, उसी को फॉलो करने, उसी को समझने, उसी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की अल्लाह तौफीक अता फरमाएं। और इस तरह के जो भी बिदात हैं, खुराफात हैं, अल्लाह ताला इससे हमारी हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाएं। आमीन सुम्मा आमीन। ओमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।